चार महीने पहले पाँच महीने पहले जब चुनाव की परिस्थिति थी, थी कि देश के प्रधानमंत्री उनके साथी क्या बातें लोगों के सामने रखते थे वो रखते थे कई ऐसी बातें रखते थे कि देश के हितों की रक्षा इसमें होती नहीं थी कई उनके साथियों ने कई जगह पर हेर राम का साथी था फाजन इनका मैंग उन्होंने बंगलोर में, <coughs> में कहा कि हमें चार सौ फास्ट सीट चाहिए क्योंकि हमें परिवर्तन फर्योस्त, परिवर्तन करना है संविधान में इस संविधान में बदलाव करना हो तो नरेंद्र मोदी जी के हाथ में चार सौ से ज़्यादा सीट की आवश्यकता है <coughs> ये बात उन्होंने कही, उनके कही थी उनके कई साथियों ने ऐसी की थी और ये बात सीधे सामने उनकी तैयारी थी कि देश के संविधान जो बाबा साहेब अम्बेडकर ने दी इस देश के हर हाँ आदमी का अधिकार जिसमें था इसमें परिवर्तन करना चाहते थे और इसीलिए उनको चासूसी थी ये स्थिति देश के लिए फायदेमंद नहीं थी और मुझे खुशी है कि इस देश की जनता ने यह संविधान के बदलाव लाने की बात की गई जिन लोगों ने उनको समर्थित किया ये हो गया आज हम देखते हैं फादर उनसे कई लोग जिनके हाथ में देश की हुकूमत है उनके सोच में बदलाव नहीं आया दो चार दिन फैले आठ दिन फैले अमित शाह होम मिनिस्टर उन्होंने मेरे ऊपर अटैक किया वाले में कुछ बातें कही गई उन्होंने कहा कि देश के जितने भ्रष्टाचारी है उनके सूबेदार है अजीब बात है जो भी आज देश का होम मिनिस्टर है होम मिनिस्टर ऐसा आदमी है कि जब गुजरात में थे वहाँ कानून का गरज इस्तेमाल किया इसके लिए सुफीन कोर्ट ने उनको गुजरात से तर्जुआ किया था जो आदमी जिसे सुफीम कोर्ट ने तजुफा किया था वो आज देश की रक्षा करने की या देश के हमेशा की, की जिम्मेदारी लेकर आज भी गए और इसलिए हम कहाँ जा रहे ये सोचने का ये समय आज जिस तरह से इन लोगों के हाथ से हुक्म से ये कदम उठा रहे मुझे लगता है कि हम लोगों को हमेशा सोचना होगा ध्यान देना होगा नहीं तो इस देश को गलत रास्ते भर देने का काम आज के हुकूमत से बैठे वाले लोग सौ प्रतिशत करेंगे और इन सब बारे में हम लोगों को ध्यान देना होगा अभी मैं कुछ ज़्यादा समय लेना नहीं चाहता हूँ इतना ही कहता हूँ कि ये किताब तैयार हुआ किताब की ज़िम्मेदारी जो ली थी उन्होंने अच्छे तरीके से यहाँ ली दी। और इस बारे में आपने कई किताब के बारे में बातें चाहे शेर साहब चौहान हो बाकी साथियों से सुनी इसमें कोई सुधार करने की आवश्यकता है नई सिदा जो हुई है वो लिखने की आवश्यकता है मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि शे जी चौहान और उनके साथियों के साथ बैठकर इसमें जो कोई सुधार करने की आवश्यकता हम जरूर करेंगे मुझे खुशी है कि अन्य भाषा में इसका ट्रांसलेशन हुआ है आज उर्दू में हुआ मैं तो उर्दू कर नहीं सकता मैं तो उर्दू समझ सकता हूँ और इसे कम से कम समझने वाले भाषा में ये किताब यहाँ आ गया और जिसकी जिम्मेदारी जो हमारे साथियों ने ली थी इन सभी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ एक ही बात जाते जाते, जाते तो जी को करना चाहता हूँ चोखा जी ने यह कहा कि हम सरस पवार की उम्मीद पकड़ कर आए ये सैचन मैं बिल्कुल मानता नहीं हूँ क्योंकि एक दिन नरेंद्र मोदी ने एक स्वीट में ऐसा कहा था कि सरस पवार की उम्मीद पकड़कर मैं राज्य में आया इसलिए तब तो से मेरा उम्मीद मेरे उम्मीद पर मेरा पूरा भरोसा है मैं किसी के हाथ से भी नहीं दूँगा ठीक है आवाज